गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, नाउ टुडे वी विल स्टडी अबाउट मैग्नेट. ओके, मैग्नेट यूनिट टू. यूनिट टू. ओके, दिस इज द लास्ट यूनिट ऑफ दिस ऑफ योर एक्सप्लेनेशन पार्ट. आफ्टर दिस योर कोर्स ऑफ फिजिक्स विल बी कम्प्लीटेड. सो वॉट वी हैव स्टडीड अबाउट मैग्नेट, वी हैव स्टडीड दैट मैग्नेट ओनली वन मैग्नेट इज नेचुरली अकर्ड in our surrounding, which is known as magnetite Fe3O4, only one known natural magnet. Okay, rest are the magnets are artificial magnets. So magnets are two types. First one is natural magnet, second one is artificial magnet. Natural magnet means which occur naturally, and artificial magnet means which are man made. Okay, like bar magnet, dumbbell magnet, U shape magnet, okay, magnetic needles and all these are man made magnet, human creations. Okay, now magnet actually used for two purposes. The first one is for attractive purposes. Okay, that means magnet attracts the things like iron, cobalt, nickel towards itself for the attraction purposes. Okay, and second one is it is used for denoting the directions. Okay, magnetic needle, we all know that, is used for denoting directions. Okay, second, powerful appliances like TV, press and this radio, mobiles and many other devices. Okay, so these those magnets are artificial magnets which are used in devices. While those are artificial magnets. So these artificial magnets are actually made, why? Because we know that natural magnets are not so powerful as compared to the artificial magnets. Artificial magnets are more powerful and we can made it by our own desired shape. Okay, we can make artificial magnets by our own desired shape, which is not possible in case of natural magnet. So all these things we have studied in unit 1. Now in unit 2 we have to study about few experiments. Okay, we will begin with the few experiments. So investigation 6.1 experiment, okay, is based on what? Is based on to identify magnetic substance and non-magnetic substance. What happens in investigation 6.1, they have taken few magnetic substance and few non-magnetic substance, like different things of your houses, and they are bringing magnets closer to each and every objects, and the things which attract magnet will be known as magnetic substance, and the things which do not attract magnet are known as non-magnetic substance, like glass, mica of your houses and beds. All these do not attract magnets, so they are non-magnetic substance. But whereas the lock, iron locks and all, okay, all these attract, then those are known as magnetic substance. Now we will discuss about the strength of magnetism, which is in unit strength of magnetism. Okay, strength of magnet. Okay, strength of magnet, which is investigation 6.2. In strength of magnet, that means by this experiment it will be proved that magnet actually have larger strength at its end. So in this what they have done, they have taken a plate, okay, they have taken a china dish. Okay, suppose this is a china dish. On this china dish they have sprinkles a pins, okay, iron pins, okay, iron fillings. Okay, these are iron fillings, iron fillings, okay, iron filling. And what they are doing, they are bringing a bar magnet, they are bringing a bar magnet, this is known as bar magnet. Okay, bar magnet closer to this iron fillings. Okay, they are bringing bar magnet closer to iron fillings. Later they, what they are observing, that at the end of the magnet, okay, at the end of the magnets, okay, at the ends of the magnets, all these iron fillings get clinked. All these iron fillings get clinked. Okay, but none of the iron fillings will be clinked at the center, at the medium. Okay, why? Because the strength is maximum at the end of the magnet. This proves that the strength of the magnet is maximum at its end. मैग्नेट की पावर सबसे ज़्यादा कहाँ होती है? उसके एंड्स में होती है, ठीक है. एंड दीज नोन एज नॉर्थ पोल
एंड अनदर एंड इज नोन एज साउथ पोल. ओके, नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल, इट इज डिनोटेड बाई एस एंड इट इज डिनोटेड बाई एन. सो दीज आर नॉर्थ एंड साउथ पोल ऑफ मैग्नेट. ओके, दीज आर नॉर्थ एंड साउथ पोल ऑफ मैग्नेट. सो दिस इज इन्वेस्टिगेशन 6.2. ओके, नाउ वी विल डिस्कस इन्वेस्टिगेशन 6.3. ओके, सो इन्वेस्टिगेशन 6.3 इज बेस्ड ऑन डायरेक्शन. ओके, इन्वेस्टिगेशन 6.3 इज बेस्ड ऑन एक्चुअली डायरेक्शन. ओके, सो वॉट इन दिस वॉट दे हैव डन, दे हैव टेकन अ बकेट. ओके, इन दिस बकेट दे हैव फिल्ड अ वॉटर. ओके, दे हैव फिल्ड अ वॉटर इन इट. ओके, एंड दे हैव प्लेस्ड अ सर्कुलर वुडन, दिस इज वुडन प्लेट. ओके, दिस इज वुडन प्लेट. ओके, दे हैव प्लेस हेयर एंड वेन दिस वुडन प्लेट गेट सेटल्ड, दैट मीन्स थोड़ी देर बाद जब ये क्या हो जाती है, इसमें सेटल हो जाती है. सो वॉट दे हैव डन, दे हैव टेकन अ बार मैग्नेट एंड पुट इट ऑन दिस वुडन टेबल. दे हैव टेकन अ बार मैग्नेट एंड पुट इट इन द बार मैग्नेट एंड विच दे हैव पुट इट ऑन दिस वुडन प्लेट. एंड वॉट दे हैव डन, दे हैव डन द मार्किंग. ओके, सपोज दिस इज वेस्ट, दिस इज ईस्ट, दिस इज नॉर्थ एंड दिस विल बी साउथ. ओके, दिस विल बी साउथ. सो वॉट दे आर ऑब्जर्विंग दैट वेन दे हैव केप्ट दिस बार मैग्नेट ऑन द वुडन प्लेट, सो इट विल गेट डिफ्लेक्टेड फॉर अ टाइम, बट एज सून एज वेन इट गेट सेटल्ड आफ्टर अ फ्यू टाइम्स, इट विल टेक ओनली दिस पोजिशन. दैट मीन्स द नॉर्थ पोल ऑफ मैग्नेट इज ऑलवेज पॉइंटिंग टूवर्ड्स द जोग्राफिक नॉर्थ पोजिशन. दिस इज जोग्राफिक नॉर्थ, दैट मीन्स क्या है, हमारी पृथ्वी का नॉर्थ है. जोग्राफिक नॉर्थ मतलब ग्लोब जो होता है उसका जो नॉर्थ साउथ वेस्ट ईस्ट होता है, मान लो एक ग्लोब का नॉर्थ है तो नॉर्थ पोल किस तरफ पॉइंट करेगा, हमेशा जोग्राफिक नॉर्थ की तरफ. ठीक है, मतलब पृथ्वी की नॉर्थ की तरफ, और साउथ पोल हमेशा पृथ्वी की साउथ की तरफ. ठीक है, ऑलवेज एट जोग्राफिक साउथ, ये हमेशा इधर ही पॉइंट करेगा. ओके, सो दिस इंडिकेट्स द डायरेक्शंस. ओके, दिस इंडिकेट्स द डायरेक्शंस. सो दिस एक्सपेरिमेंट इज एक्चुअली बेस्ड ऑन डिनोटिंग डायरेक्शंस. ओके, डायरेक्शंस. सो बाय दिस वी कैन गेट द डायरेक्शंस. ओके, सो दिस प्रूव दैट मैग्नेटिक नीडल इज ऑल्सो इज यूज ऑलवेज, मैग्नेटिक नीडल ऑलवेज पॉइंट्स टूवर्ड्स नॉर्थ साउथ डायरेक्शन. ये एक्सपेरिमेंट क्या प्रूफ करता है कि मैग्नेटिक नीडल हमेशा क्या है, सिर्फ नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन की तरफ ही पॉइंट करता है और किसी तरफ पॉइंट नहीं करता है. ठीक है, देन वी विल हैव इन्वेस्टिगेशन 6.4. ओके, इन 6.4 व्हाट दे हैव डन, दे हैव टेकन अ मैग्नेट. ओके, दिस इज मैग्नेट, दिस इज नॉर्थ पोल, दिस इज साउथ पोल एंड दिस इज थ्रेड. ओके, दिस इज थ्रेड. सो व्हाट दे हैव डन, दे हैव टाइटेंड दिस मैग्नेटिक नीडल बाय द थ्रेड एंड वी विल हैव नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल. ओके, व्हाट वी हैव डन, when we will bring another magnet, which is another magnet close to this magnetic needle, what we are observing that we are bringing south pole of this magnet closer to the south pole, so they will repel. In this case they will repel. Okay, south pole when brings closer to the south pole will get repel. Okay, then second case what we have done, we have bringing north pole of the north pole of one magnet closer to the north pole, again we are seeing that again it will repel. Repel माने क्या, दूर भागना. ठीक है, again we are observing that they are repelling to each other, but when we are seeing that when south pole of magnet bringing closer to the north pole, so they will get attracted. Okay, now they will get attracted. Okay, they will attract. Okay, so they will get attract. So suppose north pole is bringing closer to the magnet, so they will get attracted. So what this proves, that different poles of magnet attract each other, whereas same poles of magnet repel to each other. Okay, ये क्या प्रूफ करता है कि अगर हम different poles को पास में लेकर आएँ, जैसे इस magnet का north pole और इसका south pole पास में आया तो ये attract कर लिया, इसका south pole और इसका north pole साथ में आया तो ये attract कर लिया, लेकिन जब हम similar poles लेकर आ रहे थे तो क्या हो रहा था, वो रिपेल कर रहा था. ठीक है, तो डिफरेंट पोल्स ऑलवेज रिपेल ईच अदर एंड सिमिलर पोल्स ऑलवेज अट्रैक्ट टू ईच अदर. ओके, नाउ लेट मी टेल यू दैट वी कैन ऑल्सो मेक मैग्नेट.
हम भी मैग्नेट बना सकते हैं, वी कैन ऑल्सो मेक मैग्नेट, सी हाउ कैन वी मेक मैग्नेट, ओके, इफ वी विल टेक अ स्ट्रिप स्टील, ओके, दिस इज अ स्ट्रिप स्टील, ओके, स्टील स्ट्रिप, इसको हम, ये क्या है, एक स्टील की स्ट्रिप है, ओके, एंड व्हाट वी विल टेक, वी विल टेक अ मैग्नेट, सपोज दिस इज ए पोजिशन, दिस इज बी पोजिशन, ओके, वी हैव टेकन अ मैग्नेट, दिस इज नॉर्थ पोल, दिस इज साउथ पोल, ओके, एंड वी विल रब लाइक दिस, वी विल टेक लाइक दिस डायरेक्शन एंड देन लाइक दिस, ओके, दैट मीन्स वॉट, हम मैग्नेट को लेंगे और इसको हम ऐसे लेकर जाएंगे, स्ट्रिप के ऊपर ऐसे रगड़ेंगे, फिर उठा के ऐसे, फिर ऐसे ऐसे रगड़, ऐसे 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 नहीं रगड़ना है, ऐसे ऐसे आप नहीं रगड़ सकते, ठीक है, ये गलत हो जाएगा, ऐसे नहीं रगड़ना, अगर आपको मैग्नेट बनाना है आपको बार मैग्नेट स्टील की स्ट्रिप के ऊपर रखना पड़ेगा, यूँ रगड़िए फिर उठाइए, फिर रगड़िए फिर उठाइए, फिर रगड़िए फिर उठाइए, फिर रगड़िए फिर उठाइए, ऐसे एटलीस्ट यू हैव टू डू 40 टाइम्स, इफ यू विल डू 40 टाइम्स लाइक दिस देन योर स्टील स्ट्रिप विल अटेन मैग्नेटिज्म, तो आपकी स्टील स्ट्रिप मैग्नेटिज्म आ जाएगी, देन हाउ वी विल चेक, वी विल ब्रिंग अ मैग्नेटिक कंपास, ओके, दिस इज, सपोज दिस इज मैग्नेटिक कंपास, ओके, दिस इज मैग्नेटिक कंपास, ओके, दिस इज नॉर्थ पोल, दिस इज साउथ पोल, ओके, नाउ वी विल, आफ्टर गिविंग मैग्नेटिज्म, इसको हम 40 बार इस तरह से बार मैग्नेट रगड़ने के बाद हम इसको चेक करेंगे क्या इसमें मैग्नेट आया कि मैग्नेटिज्म आई कि नहीं आई, सो देन व्हाट वी विल डू, वी विल ब्रिंग दिस स्टील स्ट्रिप क्लोजर टू द नॉर्थ पोल, ओके, वी विल ब्रिंग दिस स्टील स्ट्रिप, ओके, दिस इज स्टील स्ट्रिप, ओके, रगड़ने के बाद उसमें क्या, रबिंग के बाद हम स्टील स्ट्रिप को लेके मैग्नेटिक नीडल के पास आएंगे, तो वी विल, व्हाट वी विल ऑब्जर्व, वी विल ऑब्जर्व दैट मैग्नेटिक नीडल गेट रिपेल्ड, मैग्नेटिक नीडल गेट रिपेल्ड, मैग्नेटिक नीडल क्या है, रिपेल करने लगेगी, तो ये प्रूफ करता है कि ये अब स्टील में क्या है, मैग्नेटिज्म आ गई है, दिस प्रूव दैट स्टील गेट्स मैग्नेटिज्म, ओके, देन इन्वेस्टिगेशन 6.6 इज ऑल्सो इन्वेस्टिगेशन 6.7, ऑल दीज प्रूफ्स इन्वेस्टिगेशंस, ओके, सो इफ यू विल रीड टिल इन्वेस्टिगेशन 6.8, यू विल नाउ एबल टू अंडरस्टैंड इट वेरी ईजी, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट ऑल्सो एंड वेरी ईजी, आई हैव एक्सप्लेन्ड इट थॉरली टिल नाउ, ओके, नाउ प्रॉपर्टी ऑफ मैग्नेटिज्म इज सेम दैट सिमिलर पोल्स रिपेल इज अदर, डिफरेंट पोल्स अट्रैक्ट इज अदर, मैग्नेट इज यूज फॉर अट्रैक्शन, मैग्नेट इज यूज फॉर टू नो द डायरेक्शंस, रिपल्शन इज द स्योरेस्ट टेस्ट ऑफ मैग्नेटिज्म, इफ वी कैन बाय रबिंग मैग्नेटिज्म इज अटेंड, एंड व्हाट हैपेंस इफ वी हैंडल्ड रफली देन मैग्नेटिज्म इज ऑल्सो रिड्यूस्ड ऑल्सो, ओके, एंड कैन बी रिड्यूस्ड ऑल्सो, ओके, इसके बाद हमें क्या पढ़ना है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या है, सपोज दिस इज अ मैग्नेट, ओके, दिस इज अ मैग्नेट एंड दिस इज अ बैटरी, दिस इज अ बैटरी, ओके, व्हाट वी विल डू, वी हैव टू अटैच, ओके, दिस वायरिंग, ओके, दिस इज प्लस, दिस इज माइनस, वी हैव डन, इसको क्या है, ये एक बार मैग्नेट है, बार मैग्नेट नहीं भी तो आयरन कोर है, एक आयरन कोर है, ठीक है, एंड व्हाट वी विल डू, वी विल डू वाइंडिंग ऑन दिस, ओके, सो व्हेन वी विल डन अ वाइंडिंग एंड व्हेन द सर्किट गेट कंप्लीटेड, व्हाट वी विल सी दैट द आयरन कोर विल एज सून एज इलेक्ट्रिक करंट इज पासिंग ऑन द आयरन कोर इट बिहेव्स एज अ मैग्नेट, ओके, जब भी हम क्या देखेंगे, हमने इसको सर्किट कंप्लीट कर दी, इसके ऊपर वाइंडिंग कर दी, ठीक है, और वाइंडिंग करने के बाद जब हम, जैसे ही हमने सर्किट को ऑन किया, स्विच को ऑन किया, हम देखेंगे कि क्या है, जैसे इसमें इलेक्ट्रिक करंट पास होने लगी, ये आयरन का जो कोर लिया है हमने, आयरन का कोर, ये मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगेगा, और जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी हम स्विच ऑफ कर देंगे, इसकी मैग्नेटिज्म क्या है, खत्म हो जाएगी, सो दिस इज टेम्परेरी मैग्नेट, इट इज ऑल्सो नोन एज टेम्परेरी मैग्नेट, इलेक्ट्रोमैग्नेट ऑल्सो नोन एज टेम्परेरी मैग्नेट, ओके, ये क्या है, थोड़ी ही देर के लिए होता है, जितनी देर के लिए बिजली चलेगी उतनी देर के लिए मैग्नेटिज्म पे काम करेगा, अन्यथा ये क्या है, इसकी मैग्नेटिज्म खत्म हो जाएगी, दिस इज नोन एज इलेक्ट्रोमैग्नेट, ओके, देन वी ऑल्सो नो दैट मैग्नेट एक्चुअली स्टील में जो मैग्नेट
डाला जाता है वो परमानेंट होता है, वो कभी नहीं जाता. इफ़ स्टील गेट्स मैग्नेटिज्म वंस इट रिमेंस विद इट फॉर अ लॉन्ग टाइम. ओके, वेयर एज इन केस ऑफ आयरन व्हेन इट गेट्स मैग्नेटिज्म इट कैन बी फॉर अ शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ टाइम. ओके, सो स्टील क्या है? परमानेंट मैग्नेट. स्टील में मैग्नेट अगर बनाते हैं स्टील से तो वो परमानेंट मैग्नेट बनता है, और आयरन से टेम्परेरी मैग्नेट बनता है. ठीक है, क्योंकि स्टील क्या है, वो परमानेंट मैग्नेटिज्म हो जाता है. स्टील एंड एल्निको. ओके, सो दीज आर द थिंग्स विच इज गिवन इन द बुक. रेस्ट ऑफ द थिंग्स विच इज गिवन इन द बुक इफ यू विल रीड यू विल अंडरस्टैंड इट. सो आई विल सजेस्ट यू टू रीड द चैप्टर. ओके, एक्सप्लेनेशन पार्ट आई हैव ऑलरेडी कवर्ड. ओके, सो नाउ योर कोर्स इज कंप्लीटेड. Your explanation part of the chapter is completed. Read the chapter thoroughly. You will able to understand the things very clearly. Okay? And very soon I will post the question answers. Thank you. Your explanation part is over. Okay?